ये इवोफॉक्स कंपनी का एक गेमिंग कीबोर्ड है। हमने अमेजोन से इसको ऑर्डर किया था। वारहैमर मॉडल है इस कीबोर्ड का। आइए मैं आपको बॉक्स दिखा देता हूँ पहले पूरा कैसा दिखता है। ये इस पर कुछ लिखा हुआ है, देखिए 104 कीज विद बैकलाइट इफेक्ट, विंडोज लॉक की, स्टडी डिजाइन विद मेटल टॉप कवर एंड 10 मिलियन की स्ट्रोक्स, इस पर लिखा हुआ है। और यहाँ है हमारा 19 एंटी घोस्टिंग कीज। बाकी इधर है, इधर को देखते हैं थोड़ा सा। यहाँ भी कुछ लिखा हुआ है, फ्लोट की कैप्स, 12 मल्टीमीडिया कीज, विंडो लॉक की, 1.5 मीटर लॉन्ग ब्रेडेड केबल है इसके अंदर, एंड बैकलिट कीज वो आगे भी लिखा हुआ था। और इस यहाँ कुछ रजिस्ट्रेशन करने के लिए लिखा हुआ है इसका, ताकि इसको रजिस्टर करके हम इसकी वारंटी क्लेम कर सकते हैं 1 साल की। तो ये सब इसका बॉक्स की डिटेल थी। तो आइए हम इसको जो है निकाल लेते हैं। हमने इसको खोल लिया था, लेकिन इसमें क्या क्या निकला, किस तरह से ये पैकिंग थी, ये पूरे दिखाने के लिए हमने इसको दोबारा पैक किया। देखिए इसमें जो है एक ये पेपर निकला है एक्सटेंड योर वारंटी का, तो इसको भी एक तरफ रख देते हैं। और कुछ हेल्पलाइन वगैरह है, इसको रख देते हैं। ये 2 स्टिकर इसमें निकले हैं, इसको भी एक तरफ रख देते हैं। और ये हमारे पास में ये कीबोर्ड है हमारा, और इसके अलावा इसमें कुछ भी नहीं है, खाली है डब्बा पूरा। इसको हम एक तरफ रख देते हैं। कीबोर्ड जो है ये सॉफ्ट कवर में पैक होकर आया है, इसको इसमें से निकाल लेते हैं। ये हमारा कीबोर्ड है, देखिए ये कीबोर्ड इसमें से निकला है। ओके, वेट जो है अच्छा खासा वेट है कीबोर्ड में, मतलब अच्छा, अगर रखेंगे टेबल पे तो ये हिलेगा नहीं ज़्यादा, तो इसलिए अच्छा वेट होना ज़रूरी है। ये केबल जो है एक ब्रेडेड केबल है इसकी, मतलब इसके ऊपर एक कपड़े की कोटिंग टाइप की है। यहाँ मैग्नेटिक एक आपका रिंग दे रखा है, ताकि हमारे डेटा ट्रांसफ़र रेट फास्ट हो और लैग ना हो ज़्यादा डेटा ट्रांसफ़र में। ये हमारे USB सपोर्ट है, एक अच्छा बिल्टअप की है, सॉलिड है, केबल भी सॉलिड है। इसको 1.5 मीटर से ऊपर की केबल है हमारी। ये देखिए, ये 1.5 मीटर से ऊपर की केबल है, अच्छी केबल है। इसको रख देते हैं। यहाँ आपको मैं कीबोर्ड दिखाऊं, देखिए ये देखिए, ये कीज जो है नॉर्मल से उठी हुई है थोड़ी सी, तो ये फ्लोटिंग कीज है और सेमी मैकेनिकल है। देखिए कितना अच्छा साउंड देती है कीज, जो है बहुत अच्छा साउंड दे रही है सारी की सारी, जैसे मैकेनिकल कीबोर्ड्स देते हैं उस प्रकार की। और काफ़ी उठी हुई है कीज, देखिए आप, यहाँ मैं आपको करीब से दिखाऊं, देखिए कितनी उठी हुई कीज है सारी की सारी। और बहुत अच्छा इसका मुझे बिल्टअप लग रहा है इसका देख के। ऐसे काफ़ी सारी कीज इसमें दे रखी है। जो ये विंडो लॉक है, ताकि इसको अगर हम लॉक कर देंगे तो कोई भी विंडो नहीं खुलेगी, ये लॉक हो जाएगा। यहाँ बाकी सारी कीज, प्रिंट स्क्रीन वगैरह सारे नॉर्मल कीज है। मल्टीमीडिया कीज यहाँ पे दे रखी है इसकी कुछ, और ये जो वॉल्यूम कम ज़्यादा करने का, म्यूट करने का, ये मल्टीमीडिया कीज इस तरफ को इसमें दी हुई है। बाकी यहाँ एक ब्राइटनेस का ये बटन दिया है, ब्राइटनेस ऑन ऑफ करने का, इसका जो लाइट है उसको ऑन ऑफ करने का, और फंक्शन के साथ मिलके जो है इसको हम एनिमेट कर सकते हैं। तो मैं इसको जल्दी से लगाता हूँ अपने कंप्यूटर पे, उसके बाद में देखते हैं कि कैसा इसका इफेक्ट आता है। देखिए मैंने इसको जो है कंप्यूटर में लगा दिया, और ये RBG जो कलर आ रहे हैं, ब्लू, रेड एंड ग्रीन कलर जो आ रहा है इसका, बहुत इसको सुंदर बना रहा है इस कीबोर्ड को। मैंने बताया था ये जो इसकी लाइट को हम ऑन ऑफ कर सकते हैं इस बटन से। देखिए अगर नहीं चाहिए हमें लाइट, नॉर्मल कीबोर्ड यूज़ करना है, और इसको इसके साथ हम, और इसका टॉगल है ऑन ऑफ स्विच इसका लाइट का। और अगर इसको फंक्शन के साथ यूज़ करते हैं तो देखिए ये जो है एक एनिमेटेड हो जाता है, ब्रीदिंग टाइप की एनिमेशन है इसका, ब्रीदिंग स्टाइल का। ओके, यहाँ से हम इसको विंडो, मैंने बताया, लॉक अनलॉक कर सकते हैं, भी टॉगल है एक प्रकार का। बाकी कुल मिला के अच्छा कीबोर्ड है। यहाँ बैक में मैं आपको दिखाऊँ, इसका ग्रिपिंग वगैरह दिखाता हूँ। और ये इसके जो है इसको एलिवेट करने के लिए अच्छा स्लेंट और अच्छी वाइड ग्रिप है। यहाँ पर भी इसके ग्रिपर्स लगे हुए हैं, इधर दोनों तरफ ग्रिपर्स दे रखे हैं, और इसको एलिवेट करने के लिए स्टैंड दे रखा है, कीबोर्ड का स्टैंड।
यहाँ जो है इसके बारे में जो है इवोफॉक्स कंपनी का जो है वारहैमर मॉडल है ये। इसकी स्पेसिफिकेशन वगैरह कुछ लिखी हुई है इस जगह, देखिए। इसकी बिल्ड क्वालिटी मेरे को ठीक ठाक लग रही है देखने से। थोड़ा इसमें से देखिए साउंड आ रहा है थोड़ा सा, तो अच्छी बात है, कोई बात नहीं। इससे जो है इसका जो फील बहुत अच्छा आ रहा है इस कीबोर्ड का। इसका एनिमेशन में वापस इसको नॉर्मल पे कर देते हैं। अब ये जो है लाइट फिक्स हो गई है। अब ये ब्रेथ नहीं कर रही है, लाइट ब्रेथिंग नहीं है। ये इसका यहाँ पे इंडिकेटर्स है, ठीक है। बहुत ज़्यादा ब्राइट लाइट नहीं है, नहीं तो अगर ये बहुत ज़्यादा ब्राइट होती है लाइट तो आंखों में चुभती है, वो नहीं है, एक अच्छी लाइट है इसमें। और ये हमारा विन लॉक को इसको ऑन करने के लिए, ऑफ ऑन करने के लिए हमें फंक्शन की के साथ इसको यूज़ करना होता है। देखिए अब ये जो हमारा विंडो लॉक हो गया है, इसको अगर हमें फिर से अनलॉक करना है तो इसके साथ में मेरे को दबाना होगा। पहले फंक्शन की वो ऑन ऑफ हो, फिर इसको वापस अपनी स्थिति में लाने के लिए ये। तो कुल मिला के अच्छा कीबोर्ड है और बाकी यूज़ करते हैं, फील अच्छा है, सब कुछ अच्छा है, बिल्ड क्वालिटी सब ठीक है। साउंड भी बहुत प्यारा लग रहा है देखने में सारी की का। मुझे अगर मैं टाइप करूँ तो अच्छा फील देता है। कुल मिला के एक अच्छा फील दे रहा है। यह हमारे यहाँ पे जो है इवोफॉक्स कंपनी का लोगो दिया हुआ है इस पे स्पेस बार पर। ये भी लिट हो रहा है लाइट से। ओके, यहाँ पर भी इवोफॉक्स की ब्रांडिंग दी हुई है इधर। और ये जो कीबोर्ड है रेडी टू यूज़ है, कोई ड्राइवर इसको इंस्टॉल करने की हमें आवश्यकता नहीं है। ये जस्ट प्लग एंड प्ले वाला कीबोर्ड है, इसको लगाओ और ये ऑन है। ऐसा कोई ड्राइवर इसके लिए हमें स्पेशल किसी भी प्रकार का कोई ड्राइवर नहीं चाहिए इसको यूज़ करने के लिए।